हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल साइंस ऑफ फलक बाय आयुषी गर्ग. दिस इज माय फर्स्ट वीडियो ऑन द यूट्यूब एंड टुडे आई एम कवरिंग क्लास 9th टॉपिक दैट इज फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ दैट इज सेल. हम आज कुछ सेल के बारे में पढ़ेंगे. जैसे कि स्टूडेंट्स, आपने पहले भी साइंस में सेल के बारे में पढ़ा होगा, सेल क्या होता है. तो आज हम कुछ उसी सेल को थोड़ा डिटेल में पढ़ने वाले हैं, जैसे कि सेल की हिस्ट्री के बारे में, हु डिस्कवर्ड द सेल, सेल के कुछ ऑर्गेनलीज जो उसके कॉम्पोनेंट्स होते हैं, कुछ सेल के प्रोसेसेस जो उसके अंदर होते हैं, सेल के क्या काम होता है, हमारी बॉडी में सेल कैसे वर्क करता है. तो यही सब चीज़ें हम आज डिटेल में सेल के बारे में पढ़ने वाले हैं. सो लेट्स स्टार्ट. Discovered the cell, Robert Hooke, in 1665. Discovered the cell. He observed the cork slice, that is the bark of the tree. He observed the cork slice, and what he found that this honeycomb kind of compartment structures, which are present in the cork slice, and these cells were dead because the cork slice, the bark of the tree, is the part which is dead. So he used the primitive microscope when he was observing the cork slice. Later on, Leeuwenhoek in 1674, he observed a living cell in the pond water with the help of improved microscope. Living cell in the pond water with the help of the improved microscope with the better magnification. Then in 1831, Robert Brown discovered nucleus. He discovered nucleus. Nucleus is the very important component of the cell. As we know, the nucleus is the brain of the cell. All the genetic material, whether it be the DNA, RNA, are present inside the nucleus. Next, in 1839, it was Purkinje who discovered, who coined the term protoplasm for the fluid. The fluid which is present in the cell, he termed the coin protoplasm. Next, now I'll tell you about the cell theory. First, we will look after the cell definition. Moving towards the cell definition, what basically the cell is. अगर हम देखें सेल को, हम प्रीवियस क्लासेस में पढ़ते आए हैं, तो सेल बेसिकली क्या होता था. सेल इज नथिंग बट द बेसिक फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ. तो हम इसे बेसिक फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ क्यों कह रहे हैं. जिस तरीके से स्टूडेंट्स, हमें पता है कि मैटर जो होता है वो किस चीज से बनता है, उसकी फंडामेंटल यूनिट क्या होती है, इट इज नथिंग बट द एटम. तो सेम हेयर एज वेल, जब ह्यूमन की जो पूरी बॉडी बनी होती है वो किस से बनी होती है, उसका जो स्मॉलेस्ट यूनिट होता है वो क्या होता है, इट इज नथिंग बट द सेल. तो हम अगर सेल को डिफाइन करेंगे तो हम उसके लिए कहेंगे इट इज द बेसिक स्ट्रक्चरल फंक्शनल एंड बायोलॉजिकल यूनिट ऑफ लाइफ. नाउ स्टूडेंट्स, यू मस्ट बी आस्किंग दैट व्हाट इज, व्हाई वी आर सेइंग इट एज द स्ट्रक्चरल फंक्शन एंड द बायोलॉजिकल यूनिट. स्ट्रक्चरल बिकॉज
अगर हम कंसीडर करें एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है उसके स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होगी, दैट इट इज द ब्रिक. सो हेयर ऑल्सो व्हेन वी थिंक अबाउट द ह्यूमन बॉडी, तो ह्यूमन बॉडी जो इतनी बड़ी पूरी बॉडी होती है उसकी स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होती है, दैट इज सेल. एक सेल जो होता है वो अपने आप को बार बार रेप्लीकेट करता है और रेप्लीकेशन के बाद ही हमारी पूरी ह्यूमन बॉडी का बनना पॉसिबल होता है. सो वी आर सेइंग दैट इट इज द स्ट्रक्चरल यूनिट. Why we are saying it is the functional unit? Because all the processes which are going inside the human body, वो actually कहाँ और किसकी वजह से possible हो पा रहे हैं, वो भी हमारे cell की वजह से ही possible हो पाते हैं. Next, why it is biological unit? Because it is a living entity. The cell is a living entity. So it is also known as the biological unit of the life. Next students, अब हम मैं आपको बताऊंगी about the cell theory. The two scientists, that is Schleiden and Schramm, these two German biologists have proposed the cell theory. What actually the cell theory says, it includes basically three points, that all the plants and the animals are composed of the cells, and the second point includes that all the organisms actually are composed of cells, so cell is the basic unit of the life. And the third point which suggests about the cell theory, that with the third point which are actually the main important point, is it says that all the cells actually arise from the pre-existing cells. That is, हम pre-existing cells के बारे में क्या समझ पा रहे हैं, जो सेल्स ऑलरेडी पहले से एग्जिस्ट करते हैं, नए सेल्स भी हमारे उन्हीं से अराइज होते हैं, उन्हीं से बनते हैं. सो दीज आर द थ्री इंपॉर्टेंट पॉइंट्स व्हिच आई एम गोइंग टू राइट हियर. द फर्स्ट पॉइंट दैट ऑल एनिमल्स एंड प्लांट्स आर कंपोज्ड ऑफ सेल्स. The second point was, cell is the basic fundamental unit of life. And the third important point was, all cells arise from the pre-existing cells. So, students, these were the three important points about the cell theory. Next to this, we will study about the cell structures and its kind. So, जब हम cell के kinds के बारे में पढ़ेंगे, तो स्टूडेंट्स एक्चुअली सेल जो होता है हमारा न्यूक्लियस के बेसिस पे दो तरीके से डिवाइड किया जाता है. तो अगर हम देखें, डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ न्यूक्लियस प्रेजेंट, cells are basically of two type. That is, the first one is the prokaryotic cell. It was a prokaryotic cell. And another was eukaryotic cell. Eukaryotic cell. So, what is the basic difference between the prokaryotic and the eukaryotic? Prokaryotic, that is having primitive nucleus. Pro means primitive. And the carrion means this carrion. This is arise from the carrion. And the carrion basically means nucleus. So, students, the word as itself saying that the pro is primitive and the carrion is nucleus. And here, the eu means true. And the carrion means again nucleus. So, the organisms having prokaryotic cells, these are known as prokaryotes. And the organisms having eukaryotic cells, they are known as eukaryotes. So, write the examples of the prokaryotes, that is bacteria.
The examples of the eukaryotes are fungi, plants, and animals. So, students, what basically here prokaryotes and the eukaryotes saying that actually हमारा जो nucleus होता है वो एक membrane bound organelle होता है. That is, it is one of the main important organelle which is membrane bound. जो कि प्रोकैरियोट्स में मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होता है, उसमें एक्चुअली क्या होता है, उनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो डिस्पर्स्ड रहता है सेल में और उसके ऊपर कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होती है. बट इन द यूकैरियोट्स इट इज एक्चुअली मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल. सो इट सेज दैट इट इज द प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स. ओके, नेक्स्ट टू दिस I will tell you about, okay, the one important point I would like to tell you that there is a division of layer, division of labor in our cells. Now, you must be asking that what is the division of labor? So, basically, students, division of labor is nothing but the distribution of the cells for their specific role and the processes. Actually, जैसे कि अगर हम क्लास में भी देखें अगर, तो हमारी क्लास में क्या होता है, मॉनिटर होता है, कुछ अलग बच्चे होते हैं जो कि जिसको टीचर ने टास्क दिया होता है कि आप आज से रोज के कॉपीज कलेक्ट करेंगे. एक होता है मॉनिटर जो सारे क्लास के बच्चों को चुप कराता है, और कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको हम कहते हैं कि आप लाइन बनवाएंगे, आप ग्राउंड में लेके जाएंगे, तो उस तरीके से उनका एक स्पेसिफिक रोल बाउंड कर देते हैं हम. तो सेम एज वेल हियर, कुछ सेल्स हमारी बॉडी में होते हैं जो कि जिनका प्रोसेस जो होता है, जिनका फंक्शन होता है, वो बिल्कुल वेल डिफाइंड होता है. सो देयर इज दिस डिविजन ऑफ लेबर एक्चुअली क्या कहता है कि हमारे जो सेल्स होते हैं उनका डिपार्टमेंट जो होता है वो फिक्स्ड होता है, वो अपने अपने रोल्स उसी तरीके से निभाते हैं. सो दिस इज नथिंग बट द डिविजन ऑफ द लेबर इन अवर सेल्स. ओके स्टूडेंट्स, देन नेक्स्ट टू दिस I will write about the components of the cell. So there are the three main components of the cell. What are the main components of the cell? That is cell membrane, or we also call it as plasma membrane. We will further study about in detail about these. Next is the nucleus. And the third and the last one was the cytoplasm. So, now we will study the three in the details. So, moving ahead, I will tell you about the cell membrane first with the structure. Okay students, now see, consider this, a cell here in the middle, it is the nucleus, and all around this nucleus what present is the cytoplasm. So the outer structure, this is the cell membrane. What it actually do, what is the specific role of the cell membrane in the cell or the plasma membrane? So it helps in holding all the contents which are present inside the cell. It helps in holding all the components of the cell. It also allows the entry and the exit of the molecules or the things are in and out of the cell. That is, it helps in the osmosis or the diffusion processes. So this is the nucleus. So we know that what does the nucleus means, that is, it is the brain of the cell. Why we are saying that it is the brain of the cell? Because it controls all the activities of the cell. That is, all the DNA and RNA, that is our hereditary units, all the genes, the chromatin material, it is present in the nucleus. So it controls all the activities of the cell which our cell do. Okay, the next thing, that is this fluid present inside the cell, it is the cytoplasm.
cytoplasm. So what does actually the cytoplasm do in the cell? It is a fluid structure that helps in the prevention of the mechanical shocks. That is, it provides the fluidity of the cell that helps in the keeping the cell fluid. Okay students, अब हम प्लांट सेल और एनिमल सेल के स्ट्रक्चर और उसके कंपैरिजन डिफरेंसेस के बारे में पढ़ेंगे. तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, प्लांट सेल और एनिमल सेल के जो सेल होता है बेसिकली उनके तीन मेन कंपोनेंट्स होते हैं. वो तीन मेन कंपोनेंट्स हमारे सेल के क्या होते हैं, दैट इज पहला होता है हमारा सेल मेम्ब्रेन, जिसको हम और भी क्या बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन. नेक्स्ट इज हमारा न्यूक्लियस. न्यूक्लियस भी हमारे सेल का वन ऑफ द मेन मोस्ट इम्पॉर्टेंट कॉम्पोनेंट होता है. और न्यूक्लियस को हम क्या बोलते हैं, ब्रेन ऑफ द सेल. इसको ब्रेन ऑफ द सेल हमने क्यों बोला, क्योंकि ये हमारे सेल की सारी एक्टिविटीज को कंट्रोल करके रखता है. और इसके अंदर हमारा डीएनए आरएनए प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से जो हम कह सकते हैं जो भी हेरिडेटरी यूनिट्स होती हैं, हमारी जीन्स होती हैं, क्रोमोसोम्स होते हैं, वो सारे हमारे कहाँ प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होते हैं. और तीसरा हमारा सेल का जो इम्पोर्टेंट कॉम्पोनेंट होता है वो होता है हमारा साइटोप्लाज्म. साइटोप्लाज्म बेसिकली क्या होता है, ये एक फ्लूइड होता है, फ्लूइड स्ट्रक्चर होता है जो हमारे सेल के अंदर प्रेजेंट होता है, और जो भी हमारे ऑर्गेनल्स होते हैं वो उसके अंदर फ्लोट करते हैं. तो साइटोप्लाज्म का बेसिकली हमारा फंक्शन जो होता है वो शॉक एब्जॉर्बर का काम करता है. जितने भी हमारे सेल को मैकेनिकल ये बचाता है उनको मैकेनिकल शॉक से. सो अब हम बात करेंगे दोनों को कंपेयर करते हुए. ओके स्टूडेंट्स, तो अगर हम देखें प्लांट सेल और एनिमल सेल, दोनों के पास हमारा सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, बट जो एनिमल सेल के पास प्रेजेंट नहीं है वो क्या है, दैट इज सेल वॉल. सेल वॉल हमारे प्लांट्स के अंदर प्रेजेंट होती है. ये हमारे प्लांट सेल को रिजिडिटी प्रोवाइड करती है, दैट इज ये एक फर्म स्ट्रक्चर उसको देती है और उसकी शेप को मेंटेन करने में हेल्प करती है. नेक्स्ट, सेल मेम्ब्रेन जो होती है वो हमारी बनी होती है फॉस्फोलिपिड्स से. जो बेस्ट हमारा स्ट्रक्चर हमारे सेल मेम्ब्रेन का जो डिस्क्राइब किया गया है वो किया गया है फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के थ्रू. तो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल जो होता है वो हमारा वो डिस्क्राइब करता है फॉस्फोलिपिड बाइलेयर से बनी होती है हमारी सेल मेम्ब्रेन. ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम बात करते हैं वैक्यूल के बारे में. वैक्यूल जो होता है वो हमारे प्लांट सेल के अंदर प्रेजेंट होता है एंड इट इज एब्सेंट इन द एनिमल सेल. और जो मोस्ट स्पेसिफिक थिंग अबाउट द प्लांट सेल के वैक्यूल के बारे में जो होती है वो ये होती है, जो मोस्ट ऑफ द वॉल्यूम हमारा प्लांट सेल का ऑक्यूपाइड होता है, माने कि जो हमारा प्लांट सेल का जो भी वॉल्यूम होता है वो ज्यादातर किसकी वजह से घिरा रहता है, वो होता है उसके वैक्यूल की वजह से. उसका वैक्यूल इतना बड़ा होता है कि ये ज्यादातर स्पेस उसकी ऑक्यूपाई करके रखता है. और ये किस पे हेल्प करता है, बेसिकली इसके अंदर जितना भी वेस्ट मटेरियल होता है प्लांट सेल का वो स्टोर रहता है, और ये उसकी उसको टर्जिडिटी भी प्रोवाइड करता है. दैट इज टर्जिडिटी की अगर हम बात करें तो दैट इज उसकी शेप को मेंटेन रखने में हेल्प करता है, ताकि वो पिचके ना, ज्यादा फूले ना. तो मतलब अगर उसमें जो भी चेंजेस आएंगे तो वो हमारा वैक्यूल उसको मेंटेन रखेगा, और उसके अंदर वेस्ट मटेरियल्स भी क्या होते हैं, स्टोर रहते हैं. नेक्स्ट स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था न्यूक्लियस जो होता है वो हमारा ब्रेन ऑफ द सेल होता है. अब ये भी एक हमारा मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल होता है. अब इसकी जो न्यूक्लियर आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है वो अटैच्ड होती है हमारी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से. तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हमारा क्या होता है, इट इज अगेन अ मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर. ये भी एक ऐसा मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होता है जो कि हमारा किससे जुड़ा हुआ रहता है, आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से. अब ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एक्चुअली उसका फंक्शन क्या होता है, तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हमारा बेसिकली हेल्प करता है किसको बनाने में, दैट इज इट हेल्प्स इन द फॉर्मेशन ऑफ द लिपिड्स. और वही लिपिड्स हमारे कहाँ काम आते हैं, अभी मैंने आपको बताया था लिपिड से हमारा क्या बनता है, दैट इज वो बनती है हमारी सेल मेम्ब्रेन. तो वही लिपिड्स हमारे कहाँ बनते हैं, एक्चुअली उनको कौन बनाता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. अब मैं आपको बताऊंगी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एक्चुअली बनता है दो सब यूनिट्स से. अब उसकी दो सब यूनिट्स क्या होती है बच्चों,
एक होती है हमारी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और दूसरी होती है हमारी रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. दैट इज एक अभी मैंने आपको बताया SER, दैट इज स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और दूसरा होता है RER, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. अब SER हम उस स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करता है, लिपिड्स को बनाने का काम करता है. दूसरा जो होता है हमारा RER वो किस काम आता है, ये RER क्यों कहलाया, मतलब ये रफ कैसे बना. तो राइबोसोम्स एक्चुअली क्या करते हैं, इसके सरफेस पे चिपके रहते हैं. यहां मैंने आपको दिखाया ये राइबोसोम्स बना के, ये इसके सरफेस पे अटैच्ड होते हैं और उसके सरफेस पे अटैच्ड होने की वजह से ही एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का सरफेस जो होता है वो रफ हो जाता है और वही रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहलाता है. अब वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम किसके प्रेजेंस की वजह से रफ हुआ, दैट इज प्रेजेंस ऑफ द राइबोसोम्स की वजह से, राइबोसोम्स की प्रेजेंस की वजह से. अब ये राइबोसोम्स एक्चुअली किसके काम आते हैं, राइबोसोम्स आते हैं हमारे प्रोटीन सिंथेसिस के काम. अब ये प्रोटीन सिंथेसिस बेसिकली हमारे जो भी बॉडी में प्रोटीन्स बहुत सारी चीजों में काम आते हैं, बहुत सारे स्ट्रक्चर्स को बनाने में काम आते हैं, बहुत सारे ऑर्गन्स में काम आते हैं, तो वही हमारे जो राइबोसोम्स होता है वो प्रोटीन सिंथेसिस में काम आता है. अब कुछ हमारे राइबोसोम्स जो होते हैं वो फ्री बॉडीज की तरह भी हमारी सेल में फ्लोट करते हैं. तो राइबोसोम्स बेसिकली हमारे दो तरीके से पाया गया, एक तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के सरफेस से अटैच्ड और दूसरा एज अ फ्री बॉडी. तो दोनों का काम क्या होता है हमारा, राइबोसोम्स का, दैट इज प्रोटीन्स को बनाना, प्रोटीन सिंथेसिस. नेक्स्ट स्टूडेंट्स हम बात करेंगे गोल्जी अपैरेटस की. तो गोल्जी अपैरेटस एक्चुअली बेसिकली क्या होता है बेटा, ये भी अगेन स्टैक हमारा मेम्ब्रेनस सैक्स होते हैं, दैट इज एक के ऊपर हमारे जो मेम्ब्रेन्स होते हैं वो सैक जो मेम्ब्रेनस सैक्स होते हैं वो अटैच्ड होते हैं एक के ऊपर एक. अब वो बेसिकली क्या, हम इसको कहते हैं गोल्जी अपैरेटस को पोस्ट ऑफिस ऑफ द सेल. हम इसको पोस्ट ऑफिस बेसिकली आपको पता होगा क्या काम करता है, वहां पे कोई भी हमारे जैसे मेल्स होती हैं, चिट्ठियां होती हैं, वो सारी चीजें आती हैं, फिर उसके बाद उनको सेग्रीगेट किया जाता है डिस्ट्रिक्ट सिटीज के वाइज, उसके बाद फिर उनको डिस्पैच किया जाता है, डिलीवर किया जाता है. तो सेम यही काम जो होता है वो हमारा कौन करता है, दैट इज गोल्जी अपैरेटस. तो अब गोल्जी अपैरेटस बेसिकली किन चीजों को सॉर्ट करता है, डिस्पैच करता है, ये काम करता है प्रोटीन्स का. दैट इज गोल्जी अपैरेटस हमारा क्या काम करेगा, ये बेसिकली प्रोटीन्स को पैकेज करता है, सॉर्ट करता है और उनको डिलीवर करता है फ्रॉम वन एंड टू द अनदर एंड ऑफ द सेल और वेर एवर दे आर नीडेड. सो वेन द नेक्स्ट यूनिट ऑफ द गोल्जी अपैरेटस इज द गोल्जी वेसिकल. गोल्जी वेसिकल्स बेटा हमारा क्या काम करता है, ये काम करता है जैसे कि ट्रैफिक पुलिस होती है, ये काम करती है कि हमें पहले वो एक तरफ का ट्रैफिक जो होती है वो अलाउ करती है, दूसरी तरफ का उसको पॉज करके रखती है, हॉल्ट करती है, दूसरी तरफ का फिर वो अलाउ करती है. सेम एज वेल हम अगर देखें तो गोल्जी वेसिकल्स बिल्कुल वही काम करते हैं, ये उन कुछ स्पेसिफिक प्रोटीन्स को जहां भी उनकी जरूरत होती है उनके ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करती है. नेक्स्ट इज बेटा अभी मैंने आपको बताया था कि इनको सेल मेम्ब्रेन मैंने आपको बता दिया, हमने गोल्जी वेसिकल्स और गोल्जी अपैरेटस हमने बात की. अब हम बात करेंगे प्लास्टिड्स के बारे में. प्लास्टिड्स जो होते हैं बेटा वो ऐसे ऑर्गेनेल्स होते हैं जो कि हमारे सिर्फ प्लांट सेल में पाए जाते हैं और एनिमल सेल में वो एक्सक्लूसिवली एब्सेंट होते हैं. तो अब क्लोरोप्लास्ट जो होता है ये हमारा कहलाया जाता है किचन ऑफ द सेल. अब हम इसको किचन ऑफ द सेल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर जो होते हैं पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, दैट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पिगमेंट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इज द क्लोरोफिल. तो क्लोरोफिल हमारा जो होता है वो ग्रीन कलर प्रोवाइड करता है हमारे प्लांट सेल को और ये एक्चुअली हेल्प करता है फोटोसिंथेसिस में. तो यू ऑल मस्ट हैव स्टडीड अर्लियर एज वेल कि फोटोसिंथेसिस की वजह से ही हमारा जो प्लांट सेल होता है वो फूड सिंथेसाइज कर पाता है. तो वही जो होता है हम इसलिए क्लोरोप्लास्ट को क्या बोलते हैं, किचन ऑफ द सेल, बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द पिगमेंट्स, दैट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पिगमेंट जस्ट आई हैव टोल्ड यू, दैट इज क्लोरोफिल. सो नेक्स्ट स्टूडेंट्स व्हाट आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट इज माइटोकॉन्ड्रिया. माइटोकॉन्ड्रिया इज ऑल्सो वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल ऑफ द सेल विच इज ऑल्सो प्रेजेंट इन बोथ ऑफ देम, दैट इज इन द प्लांट सेल एज वेल एज इन द एनिमल सेल. अब
माइटोकॉन्ड्रिया का बेसिकली फंक्शन क्या होता है, ये हेल्प करता है एनर्जी लिबरेशन में, दैट इज इट हेल्प इन द जनरेशन एंड द लिबरेशन ऑफ द एनर्जी। अब वो एनर्जी, हम कौन सी एनर्जी के बारे में एक्चुअली बात कर रहे हैं, वो एनर्जी जो कि हम यूज करते हैं अपने बेसिकली लाइफ प्रोसेसेस में, कोई भी जैसे कि हम सो रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, खा रहे हैं, तो उन सभी के लिए हमें कुछ एनर्जी की जरूरत होती है। तो वो एनर्जी हमें कहां से मिलती है, दैट इज वो माइटोकॉन्ड्रिया उसको लिबरेट कराता है, दैट इज इन द फॉर्म ऑफ एटीपी। अब ये एटीपी की फुल फॉर्म होती है बेटा एडीनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो जो एनर्जी रिलीज होती है वो होती है एटीपी की फॉर्म में। अब एटीपी हमारा क्या होता है, एनर्जी करेंसी ऑफ द सेल, दैट इज अगर हमें कोई भी चीज खरीदनी होती है तो हम कौन क्या एक्सचेंज करके कोई भी चीज खरीदते हैं, दैट इज मनी, दैट इज रुपया, है ना, रुपये होता है वो हमारा। तो सेम एज वेल अगर हम कोई भी एनर्जी को खर्च कर रहे हैं तो वो किस तरीके से खर्च कर रहे हैं, किस फॉर्म में खर्च कर रहे हैं, एटीपी की फॉर्म में। तो माइटोकॉन्ड्रिया इज बेसिकली द ऑर्गेनेल विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द जनरेशन ऑफ द एनर्जी, और जो एनर्जी हम यूज करते हैं कहां पे, अपने वेरियस लाइफ प्रोसेसेस में। ओके, सो स्टूडेंट दिस वाज ऑल अबाउट द प्लांट सेल। नाउ अब हम बात करेंगे एनिमल सेल के बारे में। तो जो तीन बेसिक कंपोनेंट्स हैं दैट इज हमारे एनिमल सेल के, वो होते हैं दैट इज सेल मेम्ब्रेन, दूसरा न्यूक्लियस एंड द थर्ड वन इज द साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म क्या होता है, वो एक फ्लूइड होता है जो कि जिसमें हमारे सारे सेल के कंपोनेंट्स होते हैं वो फ्लोट करते हैं। ओके, नेक्स्ट राइबोसोम्स हमारा क्या काम करता है, प्रोटीन सिंथेसिस में। आपको मैंने पहले भी प्लांट सेल में बताया था, वो यहाँ अगेन राइबोसोम्स हमारा प्रोटीन सिंथेसिस में काम करते हैं। नेक्स्ट इज एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हमारा क्या होता है, दैट इज वो भी एक मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है जो कि इसमें दो सब यूनिट्स का बना होता है, एक होता है हमारा रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड अदर वन इज द स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो SER हमारा जो होता है वो लिपिड्स के फॉर्मेशन में काम आता है, और जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वो हमारा राइबोसोम्स के प्रेजेंस की वजह से प्रोटीन्स को बनाने की वजह के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ओके, नेक्स्ट इज हमारा न्यूक्लियोलस जो होता है वो एक यूनिट होती है, सब यूनिट होती है न्यूक्लियस की। वो न्यूक्लियोलस उसके अंदर आरएनए प्रेजेंट होता है जो कि वन ऑफ द हमारी हेरिडेटरी इंफॉर्मेशन को कंट्रोल करता है। ओके, नेक्स्ट इज द सेंट्रियोल, और हम इसको सेंट्रोसोम भी बोलते हैं। सेंट्रियोल इज वन ऑफ द, मतलब बनता है सेंट्रोसोम दो सेंट्रियोल के यूनिट से। तो सेंट्रोसोम का बेसिकली एनिमल सेल में काम क्या होता है, सेंट्रोसोम हेल्प्स इन ड्यूरिंग द सेल डिवीजन ऑफ द एनिमल सेल। अब सेल डिवीजन के वक्त ये कैसे काम करेगा, ये एक्चुअली स्पिंडल फाइबर्स बनाता है। स्पिंडल फाइबर्स आर यूज्ड ड्यूरिंग द क्रोमोसोम सेपरेशन। तो इस तरीके से हमारा सेंट्रोसोम काम आता है। नेक्स्ट इज माइक्रोट्यूब्यूल्स। माइक्रोट्यूब्यूल्स का बेसिकली फंक्शन क्या होता है, ये फ्रेमवर्क प्रोवाइड करते हैं एनिमल सेल को, और ये हेल्प करता है सीलिया और फ्लैजेला के बनने में जो हमारे बॉडी सेल को ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं। ओके, सो नेक्स्ट इज द लाइसोसोम्स। तो लाइसोसोम्स को हम बोलते हैं सुसाइडल बैग ऑफ द सेल। हम इसको सुसाइडल बैग्स क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं जो कि हेल्प करते हैं जब भी हमारा सेल रप्चर होता है या फिर डिसफंक्शनिंग होती है। तो लाइसोसोम्स एक्चुअली दे ईट अप देयर सेल्फ बाय इटसेल्फ। तो वो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स ही एक्चुअली क्या होता है, सुसाइडल बैग फटता है और वो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स बाहर निकलते हैं और ईट अप देयर सेल। सो अगेन द माइटोकॉन्ड्रिया हेल्प इन द एनर्जी लिबरेशन, दैट वो एनर्जी हमारी किस काम आती है, जो लाइफ प्रोसेसेस होते हैं हमारी बॉडी में वो उन्हीं में जो एनर्जी काम आती है वो कहां से आती है, माइटोकॉन्ड्रिया से आती है इन द फॉर्म ऑफ एटीपी, दैट इज अगेन एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जिसको हम एनर्जी करेंसी ऑफ द सेल बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट इज स्टूडेंट्स वैक्यूल, जो हमने पढ़ा कि प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है और बहुत बड़ा होता है, विच इज एबसेंट इन द एनिमल सेल। नेक्स्ट गोल्जी एपरेटस, यहाँ पे सेम वही काम करता है, दैट इज इन द सॉर्टिंग पैकेजिंग एंड द डिलीवरी ऑफ द प्रोटीन्स फ्रॉम वन एंड टू द अनदर एंड ऑफ द सेल।
सो दिस इज ऑल अबाउट द कंपैरिजन ऑफ द प्लांट सेल एंड द एनिमल सेल. अब हम आपको आपको आगे पॉइंट वाइज बताएंगे कि दोनों में क्या डिफरेंसेस होते हैं. स्टूडेंट्स, अभी मैंने आपको डायग्राम के थ्रू एनिमल और प्लांट सेल का कंपैरिजन करके दिखाया था. अब आपको मैंने यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में दोनों के डिफरेंसेस लिख कर दिए हैं. अब आप अगर नोट करना चाहें तो आप ये नोट भी कर सकते हैं और कुछ मैं आपको इनका एक्सप्लेनेशन भी अभी समझा देती हूँ. ओके, सो प्लांट सेल और एनिमल सेल के जो डिफरेंसेस हैं वो यहाँ पे साइज, सेल वॉल, वैक्यूल, प्लास्टिड्स, सेंट्रोसोम और शेप के बेसिस पे दिए हैं मैंने. तो साइज में उन दोनों का अगर हम डिफरेंस देखें तो प्लांट सेल जो होता है वो साइज थोड़ा सा बड़ा होता है इन कंपैरिजन टू द एनिमल सेल, जो कि उनका क्योंकि उनका जो साइज होता है वो थोड़ा छोटा होता है एज कम्पेयर टू द प्लांट सेल. नेक्स्ट, सेल वॉल दैट इज प्रेजेंट ओनली इन द प्लांट सेल, जो कि एनिमल सेल में नहीं होती है. और सेल वॉल किसकी बनी हुई होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है और उसी वजह से वो बहुत ज़्यादा रिजिड होती है. नेक्स्ट, वैक्यूल, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया था, वैक्यूल जो होता है प्लांट सेल का वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, जो कि उसके वॉल्यूम को मोस्टली ऑक्यूपाई करके रखता है. नेक्स्ट, एनिमल सेल का अगर हम देखें तो वैक्यूल उसमें एब्सेंट होता है, और अगर उसमें होता भी है तो वो क्या होता है? टेम्पोरेरी होता है. नेक्स्ट, कम टू द प्लास्टिड्स. प्लास्टिड्स जो होती है वो बेसिकली प्लांट सेल में प्रेजेंट होती है और वो उनके अंदर एक्चुअली क्या होता है, कलर्ड पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, तो वो उनको कलर प्रोवाइड कराता है और वो एनिमल सेल में एब्सेंट होता है. नेक्स्ट, कम टू द सेंट्रोसोम. सेंट्रोसोम मैंने आपको बताया था हेल्प करता है एनिमल सेल में सेल डिविजन के टाइम पे, तो वो प्लांट सेल में एब्सेंट होता है और एनिमल सेल में वो प्रेजेंट होता है. नेक्स्ट, शेप अगर हम देखें प्लांट सेल और एनिमल सेल की, तो प्लांट सेल की शेप जो होती है वो स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर और पॉलीगोनल टाइप होती है, और अगर हम एनिमल सेल की शेप देखें तो या तो ये इरेगुलर शेप्ड होते हैं या फिर स्फेरिकल शेप्ड होते हैं. सो दीज आर ऑल द डिफरेंसेस बिटवीन द प्लांट सेल एंड द एनिमल सेल. सो इन द नेक्स्ट वीडियो स्टूडेंट्स, आई विल बी गिविंग ऑल अबाउट द डिस्क्रिप्शन ऑफ द सेल ऑर्गेनेलीज एंड सम ऑफ द फंक्शंस व्हिच गोज इनसाइड अवर सेल. सो स्टूडेंट्स, इफ यू लाइक माई वीडियो सो प्लीज प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू मे नेवर मिस एनी अपडेट. सो प्लीज डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल दैट इज साइंस ऑफ फिलिक. थैंक यू.